अस्सलामुअलैकुम एवरीवन एंड वेलकम बैक टू द चैनल फ्रॉम समरकंद उज़्बेकिस्तान, जहाँ पे आज हमारा आखिरी दिन है और हम समरकंद को खैर बात कह के अपने नेक्स्ट डेस्टिनेशन नेक्स्ट शहर के लिए जाएंगे, जिसके लिए मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। बहुत खूबसूरत, बहुत कमाल का शहर है, बहुत ज़्यादा उसके बारे में सुना, और वो है बुखारा। यहाँ पे खड़ी हुई है हमारी रंगीली, जिसको आज हम यहीं पे छोड़ के जा रहे हैं। कुछ सामान वगैरह भी यहाँ पे रख के जा रहा हूँ, और मैं ले रहा हूँ यहाँ से फ़ास्ट ट्रेन। तकरीबन को 260-270 किलोमीटर का आई थिंक यहाँ से सफ़र है, जिस पे वैसे अगर मैं राइड करके जाऊँ तो 4-4.5 घंटे लगेंगे। लेकिन दो रीज़न है। एक तो यहाँ पे बहुत गर्मी है, तकरीबन 40-42 डिग्री के आसपास टेम्परेचर जा रहा है, और मुझे बताया जा रहा है कि जैसे जैसे मैं आगे बुखारा की तरफ जाऊँगा टेम्परेचर और बढ़ता जाएगा। और दूसरा ये है कि जो हमारे वखान में बाइक के साथ इशू आए थे, वो यहाँ पे दोबारा से ज़्यादा इशू आ रहे हैं, क्योंकि गर्मी बहुत है। फ्यूल पंप जो है वो बार बार इशू कर रहा है, और जैसे मैं शहर के अंदर इंटर होता हूँ, अगर बाइक बंद हो जाती है तो दोबारा उसको स्टार्ट करना भी मसला हो रहा है। इसलिए मैंने कहा इसको यहाँ पे छोड़ते हैं, यहाँ से आगे हम ट्रेन लेके चलते हैं। यहाँ की ट्रेन्स भी अच्छी हैं, थोड़ा सा एक डिफरेंट कंटेंट भी बन जाएगा, और देखते हैं कि यहाँ की पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन भी किस तरह की है। तो बस अभी करते हैं चल के अच्छा सा नाश्ता। हाँ, और उससे पहले हम बाइक के ऊपर कवर वगैरह दे के इसको यहाँ पे खड़ा कर दें। मैं अपने साथ ये कवर लेके आया था, मैंने कहा चलो कभी कभी इसकी ज़रूरत पड़ सकती है बारिश वगैरह में, या ऐसे किसी शहर में जब बंदा पार्क करनी हो बाइक। आई थिंक काफ़ी हद तक कवर होगी, ये बहुत है। अब एटलीस्ट लोग ना ऐसे ऐसे आके छेड़ेंगे नहीं। एक्चुअली आज मेरा यहाँ पे तीसरा ब्रेकफास्ट है, और हर दिन क्या कमाल का यहाँ पे ब्रेकफास्ट मिला है, आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे हमारे पास हमारे फेवरेट फ्रूट्स ना सिर्फ इधर पड़े हैं, बल्कि यहाँ पे भी इन्होंने दिए हैं। और उसके साथ हमारे पास इधर है चीज़ डिफरेंट, यहाँ पे कुछ नट्स और ड्राइड फ्रूट्स हैं। यहाँ पे आई थिंक इसके अंदर कोई मीट वगैरह डाला हुआ है, आई एम नॉट श्योर। मैंने तो ये खाया नहीं, क्योंकि सुबह सुबह मीट खाया नहीं जाता। यहाँ पे एक पेस्ट्री टाइप है कुछ। यहाँ पे हमारे पास कुछ सैलड है, और हाँ ये तो बताना भूल गया, फ्राइड एग्स आप ऑर्डर कर सकते हैं जिस तरह की वेंडे खाने हो। उसके साथ कैपेचिनो बहुत कमाल की ये लोग बना के देते हैं, और साथ में लास्ट में यहाँ की ब्रेड। तो ऑलमोस्ट हर दिन हमने मज़े से यहाँ पे ब्रेकफास्ट किया। आज भी ब्रेकफास्ट बहुत ज़रूरी है। वैसे तो ट्रेन में हमें अच्छा मिल जाएगा, बाइक पे थोड़ा सा इशू होता है। सामान मैंने अपना कुछ यहाँ पे होटल में ही रख दिया है, और ये मेरे साथ एक बैग है और एक बैकपैक है, ये हम लेके जा रहे हैं। बाकी चीज़ें इधर रखती हैं। होटल वालों से रिक्वेस्ट की है, अच्छे लोग थे, बाइक भी वहीं पे खड़ी की है, और टैक्सी में बैठे। अब हम निकल रहे हैं जी रेलवे स्टेशन के लिए। मुझे बता रहे हैं कि तकरीबन कुछ 10 मिनट की यहाँ से ड्राइव होगी, और इस टैक्सी के 12,000 सुमन उन्होंने मांगे। होटल वाले ने बुक करके दे दी थी। 12,000 सुमन मतलब $1, तो क्वाइट चीप। बाकी देखते हैं कि कल मेरा एक छोटा सा एक्सपीरियंस टैक्सी वाले के साथ अच्छा नहीं हुआ था। जो उसने बताए थे उससे उसने काफ़ी ज़्यादा मुझसे ले लिए थे पैसे। उसने कहा कि नहीं, मैंने तो तुम्हें कुछ और बताए थे। लेकिन खैर होपफुली कि ये हमारा एक्सपीरियंस अच्छा रहेगा। ये आ गया जी सामने समरकंद का रेलवे स्टेशन। बाहर से तो काफ़ी प्यारा लग रहा है, और इधर की सारी टैक्सीज़ वगैरह भी खड़ी हुई हैं। अब देखना है कि हमने एंटर किस साइड से होना है। अभी ये सामने ही है शायद एंट्रेंस। यहाँ पे चेकिंग वगैरह होगी, उसके बाद ही जाएंगे। चलें जी, सामान की हमारी चेकिंग होगी, और अब हम जा रहे हैं ट्रेन स्टेशन में अपनी ट्रेन ढूंढने के लिए। बाहर से तो बड़ा खूबसूरत साफ़ सुथरा लग रहा है, बहुत ज़्यादा रश नहीं है। इधर ट्रेन की टिकट चेक करने के बाद ही अंदर जाने देते हैं, तो शायद इस वजह से रश थोड़ा कम है। के साथ जो पैसेंजर्स के अक्सर दोस्त साथी यार फैमिली वाले होते हैं, उनको शायद जाने की इजाज़त नहीं होगी अंदर। फिर चलेंगे, ये आ गया इसका मेन हॉल,
देखेंगे बड़ा खूबसूरत साफ़ सुथरा है। इस तरफ कैफ़ेज़ वगैरह हैं, कुछ शॉपिंग के लिए भी चीज़ें हैं, तो बड़ा अच्छा है, नीट एंड क्लीन। बंदा यहाँ पे बैठ के कंफर्टेबली इंतज़ार कर सकता है। एयर कंडीशनिंग वगैरह है। इस तरफ भी कुछ सोविनियर्स वगैरह ख़रीदने के लिए है, और सिमिलरली दूसरी तरफ भी कुछ खाने पीने की चीज़ों के छोटे छोटे से ये कैफ़ेज़ बने हुए हैं। तो ये है जी यहाँ का ट्रेन स्टेशन, एक ही मेन हॉल है। आज हमारा टैक्सी का एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा। एक तो मुझे यहाँ पे अक्सर 1000, 10,000 और 1 लाख के नोट की ना कुछ समझ नहीं लगती। तो होटल वाले ने कहा कि हम ना उसको पे करना है 12,000। तो जब यहाँ पहुँचे मैंने उसको 12,000 ही दिया, तो उसने मुझे 5,000 का नोट वापस कर दिया। मैंने कहा कि चल तू ये भी रख ले, कि मतलब आधे डॉलर में इतना लेके आना। पता नहीं यहाँ पे फ्यूल या तो बहुत सस्ता है या क्या हिसाब किताब। मैंने अभी तक रंगीली में यहाँ का उज़्बेकिस्तान का फ्यूल नहीं डलवाया, तो जिस दिन हम जाएंगे यहाँ पे फुल करवाएंगे, आइडिया हो जाएगा कि प्राइसेस वगैरह क्या हैं। लेकिन ओवरऑल अगर कोई 2 नंबरी ना करे टैक्सी वाला तो बहुत चीप है। 1, 1.5, 2 ज़्यादा से ज़्यादा $3 में एक शहर के हिस्से से दूसरी तरफ आराम से लेके चली जाएगी। लेकिन अगर वो थोड़ा सा चीट करेंगे तो हो सकता है कि $10 भी आपसे मांग लें। और ये है जी यहाँ की ट्रेन्स, बिल्कुल स्टेशन से मतलब ये हॉल से बाहर निकलते हैं तो उसके सामने ही आके रुकती हैं। तो मैं यहाँ से अपनी ट्रेन का पूछता हूँ। 10:45 पे है, शायद यही हो। ये फ़ास्ट ट्रेन्स हैं यहाँ की। मैं सोच रहा था शायद यही हमारी ट्रेन है, तो मैंने यहाँ से पूछा है। वो कहते हैं कि इसके बाद आएगी, आप थोड़ा सा यहाँ पे इंतज़ार करें। तो सोच रहा हूँ उतनी देर में ज़रा यहाँ से कॉफ़ी वगैरह ले आते हैं, आराम से यहाँ पे फिर इंतज़ार करते हैं। अभी आधा घंटा है वैसे ट्रेन के आने में। I am from India. फ्रॉम पाकिस्तान। Сообщение Ташкент, Самарканд, Бухара. Будьте здоровы. हमारी ट्रेन जी आ गई है और हम वैगन नंबर 1 ढूंढनी है और सीट तो मेरे ख्याल में फ्रंट पे जाते हैं। यहाँ पे उन्होंने क्लियरली लिखा हुआ कि ये कौन सी क्लास और कौन सी वैगन नंबर है, तो इजी है यहाँ पे ढूंढना ना, इंग्लिश में लिख दिया है। मंजिल बुखारा समरकंद, कुछ चीज़ों की समझ लग जाती है इनकी लैंग्वेज की भी। यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स आए हुए हैं। ये है सामने VIP 0201। हमने यहाँ से इंटर होना है, बस इनको अपनी टिकट दिखा देते हैं। सॉरी, Number 3, left side. थैंक यू। ये देखें, ये है हमारी सीट, आई थिंक नंबर 3, ये नंबर 1 है, ये वाली है हमारी। यहाँ पर अपना सामान रखते हैं, इनफ जगह ऊपर सामान रखने के लिए। इस ट्रेन की टाइमिंग है 10:46 पे यहाँ से निकलने। 10:36 पे मुझे यहाँ पे जो एक पुलिस ऑफिसर मिला था, उसने बताया कि ट्रेन पहुँच जाएगी। एग्जैक्टली 10:36 पे पहुँच गया। इतनी टाइम पे हैं यहाँ की ट्रेन। बताता चलूँ कि ये फ़ास्ट ट्रेन है जो ताशकंद से लेके बुखारा तक जा रही है। ट्रेन का नाम है अफरोसियाब, क्योंकि अफरोसियाब ओल्ड सेटलमेंट जो यहाँ पे समरकंद में थी उसी के नाम पे रखी गई हैं। और अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ये ट्रेन्स वहाँ से स्पेन से या इटली से ख़रीदी गई हैं, आई थिंक स्पेन से ख़रीदी गई हैं। और उसके अलावा इनकी लोकल ट्रेन्स जो हैं वो थोड़ी सी स्लो ट्रेन है, और जितनी भी इनकी मेन डेस्टिनेशन है उनको इन्होंने स्लो ट्रेन्स और फास्ट ट्रेन, ओवरनाइट ट्रेन से कनेक्ट किया हुआ है। और उज़्बेकिस्तान का रेलवे का नेटवर्क बहुत अच्छा है।
और इस ट्रेन की 3 क्लासेस हैं, इकॉनमी, बिज़नेस, वीआईपी। वीआईपी कल रात को मैंने ख़ुद ऑनलाइन इनकी उज़्बेक रेलवे की ऐप से बुक की थी और इसके मुझे पैसे पड़े हैं 3,23,000 उज़्बेक सुमन, जो तकरीबन डॉलर में कन्वर्ट करेंगे तो शायद $23-24 बनते हैं। बिज़नेस क्लास थी 2,78,000 सुमन की, वो शायद बन जाते होंगे $17 के आसपास बनते हैं। और अगर आप इकॉनमी की बात करें तो वो ऑलमोस्ट $12 या $13 की बन रही थी। तो बहुत एक्सपेंसिव भी नहीं है, क्योंकि यहाँ से बुखारा का टोटल डिस्टेंस बाय रोड अगर बंदा जा रहा हो तो 270-275 किलोमीटर है और ये पहुँचा देगी 1 आवर 46 मिनट में। तो एट लीस्ट आप 3-4 घंटे अपने बचा सकते हैं। इसमें एक रेस्टोरेंट वाला डिब्बा भी है, हो सकता है हम उस तरफ जाएँ, लेकिन वैसे मैंने यहाँ से कॉफ़ी उठा ली है। कॉफ़ी मिली है हमें ट्रेन स्टेशन से तकरीबन कोई $2.25 की, कंपेयर टू सिटी में $2 की मिल जाती है, यहाँ पे थोड़ी सी एक्सपेंसिव है। पूरे 10:46 पे ट्रेन यहाँ से स्टेशन से निकल गई है। 10 मिनट पहले पहुँची है और एग्जैक्ट टाइम पे निकल गई है। बहुत ज़्यादा रश नहीं था ट्रेन स्टेशन पे। आज हो सकता है कि छुट्टी वाले दिन इधर उधर ज़्यादा हो, आज मोस्टली जो टूरिस्ट हैं वही थे। सीट मिलना फास्ट ट्रेन पे थोड़ा सा मुझे बताया गया मुश्किल है हाई सीज़न में, लेकिन अगर आप ऐप वगैरह डाउनलोड कर लेते हैं तो काफ़ी ईजी है। ऐप में मैंने क्रेडिट कार्ड से पे कर दिया था और वहाँ पे एक स्ट्राइप के नाम से ऑप्शन आ रही थी, उस पर क्लिक करते थे, क्रेडिट कार्ड से आराम से पे हो जाता था, कोई इशू नहीं है। तो किसी एजेंट के थ्रू बुक करने की ज़रूरत नहीं है। हमारा तकरीबन आधे घंटे 40 मिनट का सफ़र हो गया। बड़ा कंफर्टेबल रहा अभी तक का सफ़र। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आपको ट्रेन दिखाते हैं किस तरह की है। अभी तक कोई स्टॉप नहीं आया, तो मेरे ख्याल में ये नॉन स्टॉप बुखारा तक जाएगी। तो चलते हैं, आपको डिफरेंट ट्रेन्स के वैगन्स वगैरह दिखाते हैं और साथ में भी रेस्टोरेंट वाले पे या इकॉनमी है या बिज़नेस है उनके चक्कर लगा के ओवरव्यू दे देते हैं। आई एम नॉट श्योर कि ये कौन सी है, मेरे ख्याल में ये बिज़नेस वाली है, क्योंकि इसमें भी रश तो ओवरऑल यहाँ पे काफ़ी है, लेकिन बड़ी कंफर्टेबल है ये वाली भी क्लास, और आई थिंक ये भी शायद बिज़नेस की क्लास है। ये आ गया जी यहाँ का रेस्टोरेंट। आई थिंक यहाँ से स्नैक्स वगैरह और हल्का फुल्का खाने के लिए कुछ मिल जाएगा। आइसक्रीम्स हैं यहाँ पे, आप देख सकते हैं कि चिप्स और बिस्किट्स और इस तरह की चीज़ें, चाय, कॉफ़ी, फ्रूट सैलेड जो है तो अच्छा है, हल्का फुल्का खाने के लिए ठीक है। बाकी टू बी ऑनेस्ट मैंने अभी पूरी ट्रेन, ये मेरे ख्याल में 7वीं बोगी है जहाँ पे मैं पहुँचा हूँ, मुझे कोई ख़ास फ़र्क नहीं नज़र आया। ऑफ कोर्स वीआईपी वाली जो हैं वो 2 सीटें एक साइड पे हैं, दूसरी साइड पे 4 हैं। इसमें ये कि 4 सीटें दोनों साइडों पे हैं। बिज़नेस क्लास का मुझे पता ही नहीं चला कि कौन सी वाली है, क्योंकि ऑलमोस्ट सब सिमिलर है। तो ये ज़रूरी नहीं कि आप बिज़नेस में ट्रैवल करें या इकॉनमी में ट्रैवल करें, बस ये है कि इकॉनमी वाली फुल है, जिसमें वीआईपी में मैं ट्रैवल कर रहा हूँ उसमें 2-3 सीटें खाली हैं, शोर कम है और बच्चे वगैरह, मतलब ये कि वहाँ पे आप सिर्फ एक ही फ़ायदा है बस कि आप कंफर्ट में थोड़ा सा जो है वो सुकून से ट्रैवल कर सकते हैं। लेकिन 2.25 घंटे का सफ़र है, चाहे उसमें वो फुल भी ट्रेन हो तो कोई इशू नहीं है। तो पर्सनली अगर मुझे दोबारा चूज़ करनी हो तो आई थिंक आई वुड चूज़ द इकॉनमी, कि ऑलमोस्ट आप $10 से $12 उसमें बचा सकते हैं, और वही $10-12 अगर कुछ खाना पीना हो तो वो खा सकते हैं। तो आई वाज एक्सपेक्टिंग कि शायद उसमें कुछ खाने को भी देते हों ताकि वो कंपनसेट कर सकें, लेकिन एनीवे ट्रेन ओवरऑल बहुत अच्छी है। अभी हमारा सफ़र बहुत बड़ा है तो हम वापस अपनी जगह पे जाते हैं।
हम लोग जी एग्जैक्ट 12:30 बजे यहाँ पे पहुँचे हैं, बिल्कुल टाइम पे, और शायद 2-3 मिनट टाइम से पहले ही पहुँचे हैं। बुखारा से पहले ट्रेन ने 1 घंटे के बाद एक जगह पे स्टॉप लिया था और उसके बाद कोई स्टॉप नहीं लिया, तो पूरे रास्ते सिर्फ एक स्टॉप। सफ़र हमारा बहुत अच्छा गुजरा है। अभी यहाँ पे ऑलमोस्ट कुछ 40 डिग्री के आसपास है। ट्रेन की मैक्सिमम स्पीड जो मैंने देखी है तकरीबन आप कह सकते हैं कि 160-170 इसके आसपास, इससे ज़्यादा नहीं थी, लेकिन बड़ा क्विक सफ़र है यार, बहुत कंफर्टेबल मज़े में जर्नी हमारी हुई है। बस अभी हमने यहाँ से लेनी है टैक्सी और होटल जाना है। सामने में आपको टैक्सी लेने से पहले दिखा देता हूँ यहाँ का बुखारा का ट्रेन स्टेशन। वैसे हम दूसरी साइड से एग्ज़िट हो सकते हैं, लेकिन चलें इधर से हम जाते हैं, देखते हैं कि अंदर से इसकी बिल्डिंग किस तरह की है। कुछ ऐसे दिख रहा है बुखारा का रेलवे स्टेशन अंदर से। यहाँ पे भी एक बड़ा हॉल है और इस तरफ कुछ बैठने की जगह है, साथ में स्नैक्स और इस तरह की चीज़ बंदा यहाँ से ख़रीद सकता है। एयर कंडीशनिंग यहाँ पे भी चल रही है, तो बंदा आराम से कंफर्टेबली इधर भी बैठ सकता है। इस तरफ सिक्योरिटी वाले हैं और यहाँ पे भी एक दूसरी साइड पे एक छोटा सा हॉल है, सामने एक कैफ़े है। बस यहाँ से अभी टैक्सी लेनी है, टैक्सी वाले खड़े हैं। आओ, पाकिस्तान। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। Salam alaikum. वालेकुम India अस्सलाम। is पाकिस्तान। Pakistan. Yes. Hotel. Welcome. Ateliers hotel. Yes, Name hotel. hotel. नाम है होटल, Kursi da hai नाम है होटल अल हयात। Al Hayat. Al How Hayat. much? अल हयात। Al How much? $1 or some. हाँ, सोम। Some. We go in 15 kilometers, okay? 30 minutes. 300,000. How much? 300. 300,000. 300,000 som. That's almost like train ticket. 35 minutes. I will check with No, no, Jan. this is my cheap price. Come on, my friend. No, cheap. You बड़े in सियाने हैं ये। YouTube? Yes, Really? yes. You blogger? Wait a second. Hello. सो मैंने चेक किया, यहाँ से तकरीबन 14 किलोमीटर है और 27 मिनट की हमारे ड्राइव बने। सो हाउ मच विल यू चार्ज? Huh? हाउ मच विल यू चार्ज? Okay, I'm a moment. You address 15 kilometers. Okay? Yes. Type it here. Okay, and you Soman. in Som, yeah? Yes, Or som. dollar? No, som. Ah. In big car, old in 120. Okay, in for you 60. 60. In normal price. 60. In No, $4. $4. Or Yeah. $4. $4. Yeah, but he's asking 30,000. No. This is waste. Yeah. चलो. Hello. What is your name, brother? My name is Jasur. Jasur. alaikum in Walaikum Pakistan. salam You warahmatullah. blog in you canal name Yes, I will tell you. canal? Travel. Yes, travel. Welcome Bukhara. What's your name? Abrar. Abrar. Yes. Oh. Welcome Abrar. ये है बुखारा का टैक्सी स्टैंड। कुछ यहाँ पे कैफ़ेज़, रेस्टोरेंट्स वगैरह हैं और इधर काफ़ी बड़ी पार्किंग है। और इस साइड पे आप देखें तो ट्रेन स्टेशन की मेन बिल्डिंग है। बड़ा खुला और अच्छा साफ़ सुथरा एरिया है। टैक्सी वाले खुद ही आपके पास आ जाते हैं ट्रेन स्टेशन में ही। चलें जी, यासुर से हमारी बात हुई है 50,000 सुमन में। ये तकरीबन कोई $4.5 के आसपास शायद बनता होगा। मैंने कहा वेट क्या करना, बस निकलते हैं, ठीक है कोई नहीं। और आई थिंक फिर भी बहुत चीप है कंपेयर टू अगर किसी और जगह पर टैक्सी ले तो अच्छा खासा ख़र्चा हो जाएगा। लेकिन क्या खूब यहाँ पे गर्मी पड़ रही है, ऐसी लो चल रही है। पीछे काफ़ी एरिया ज़रखेज़ था, लेकिन आखिरी कुछ किलोमीटर तो ऐसा लग रहा था जैसे हम डेजर्ट में राइड करके ट्रेन लेके जा रहे हैं। तो आई थिंक अच्छा डिसीजन था यहाँ पे बाइक पे ना आने का, क्योंकि इतनी गर्मी में मैंने तो ख्वार हो जाना था। होटल में हमारा चेक इन हो गया है। हमें तकरीबन 25 मिनट लगे हैं रेलवे स्टेशन से यहाँ पे पहुँचते, क्योंकि रेलवे स्टेशन शहर से बाहर है। टैक्सी ड्राइवर बहुत अच्छा था
काफ़ी उससे इंटरेस्टिंग कन्वर्सेशन वगैरह रही। और अभी मैं आपको दिखा देता हूँ क्योंकि ये होटल भी काफ़ी खूबसूरत है, बड़ा ट्रेडिशनल स्टाइल में बिल्कुल ओल्ड टाउन के साथ ये बना हुआ है। ये जी इसका सीन है और यहाँ पे हमारा रूम है, तो मैं आपको रूम की तरफ ही लेके जाता हूँ। ये छोटा सा बुटीक होटल है, तकरीबन कोई 10 रूम वो बता रहे हैं इस होटल के हैं। तो ये आ गया जी हमारा यहाँ पे खूबसूरत बेड, और इसके मैंने पे किए हैं ऑलमोस्ट $39 पर नाइट इंक्लूडिंग ब्रेकफास्ट। और यहाँ पे $20 से लेके $50 के अंदर बहुत ऑप्शंस अवेलेबल थी। मैंने इसको चूज़ इसलिए किया क्योंकि ये बिल्कुल ओल्ड टाउन के साथ है, जितनी भी टूरिस्ट अट्रैक्शन है वो आसपास हैं, तो हमें बहुत ज़्यादा वॉक करने की या इधर उधर टैक्सी लेके जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। रेस्टोरेंट्स वगैरह इस एरिए में काफ़ी हैं। मैंने कहा चले ठीक है, अगर ये $5-10 थोड़ा सा एक्सपेंसिव भी है कंपेयर टू अदर होटल्स जो थोड़े से ओल्ड टाउन से दूर हैं, तो ठीक है, कोई इशू नहीं है। और अभी क्योंकि भूख लगी हुई है, लंच टाइम है, बिल्कुल इसके साथ ही एक यहाँ का बड़ा मशहूर रेस्टोरेंट है, मैंने इंटरनेट से सर्च किया, देखते हैं वहाँ पे जाते हैं, खाना वगैरह खाते हैं। लंच हमारा आ गया है। इस रेस्टोरेंट का नाम है ओल्ड बुखारा रेस्टोरेंट, और आप देखिए हमारे सामने आज उज़्बेक पुलाव है। इसमें मीट, गाजरें, किशमिश और कुछ इसके अंदर चने डले हुए हैं। चावलों की मिकदार काफ़ी कम है, जिस तरह खुले नॉर्मली आपको पुलाव में मिलते हैं। होपफुली कि इससे हमारा गुजारा हो जाएगा, अगर अदरवाइज़ हमें और मंगवाना पड़ेगा। इसके साथ हमारे पास अल्कोहल फ्री मोहितो है। तो हाँ, बताते चलूँ कि यहाँ पे मेनली मुस्लिम है, लेकिन अल्कोहल आपको मिलती है, तो मोस्टली टूरिस्ट वगैरह जो भी आते हैं पीना चाहें वो पी सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि कोई रिस्ट्रिक्शंस वगैरह हैं यहाँ पे। बाकी खाना खाते हैं। इसके हमने पे किए हैं, जो लिखा हुआ था 35,000, आई थिंक $3-4 बन जाते होंगे। मे भी जब पे करने पे आए तो हो सकता है उसके ऊपर टैक्स वगैरह इसलिए $4 कह रहे हैं। तो खाते हैं, बिस्मिल्लाह करते हैं। आज यहाँ पे 43-44 डिग्री सेल्सियस था, लू चल रही थी, और आप मेरे चेहरे से देख रहे हैं क्योंकि मैंने अभी शहर का एक राउंड लगाया। और नॉर्मली जब भी मैं किसी नई जगह पे जाता हूँ, उस शहर का जिसका मुझे नहीं पता होता, मैंने वीडियो बनानी होती है, तो मेरी कोशिश होती है पहले एक राउंड लगा के थोड़ा बहुत खुद देख लूँ, फर्स्ट इंप्रेशन भी मिल जाता है और आइडिया भी हो जाता है कि यहाँ पे इस शहर में मुझे किस तरह का कंटेंट बनाना चाहिए। उससे थोड़ी सी वीडियो की क्वालिटी भी बेहतर आती है और ख़ुद भी मैं उस चीज़ को एंजॉय करता हूँ। आज के व्लॉग में हम हिस्ट्री, कल्चर, ये वो चीज़ें बुखारा की एक्सप्लोर नहीं करेंगे, लेकिन क्योंकि ये बहुत हिस्टोरिकल सिटी है, बहुत सारी जगह देखने के लिए हैं जिनको मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। ट्रेन का एक्सपीरियंस मेरा बहुत अच्छा रहा और मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ कि जब भी कभी आप उज़्बेकिस्तान आएँ, यहाँ की ट्रेन की ऐप डाउनलोड करें, क्रेडिट कार्ड से ख़ुद पे करें, किसी एजेंट को इन्वॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। $20 में VIP क्लास में समरकंद से 2.25 घंटे में बुखारा पहुंचना, और वो सफ़र जिस पे आप कह सकते हैं कि बाय रोड आए तो 5-5.5 घंटे आराम से लग जाएंगे। बड़ा कंफर्ट में बंदा ट्रैवल करता है। बाकी एक चीज़ मैंने देखी है कि यहाँ पे बहुत सारे पाकिस्तानी ट्रैवल कर रहे हैं, और मोस्टली ये वो लोग हैं जो UAE वगैरह में रहते हैं, जिनके पास वहाँ का वर्क परमिट है, और उस पर आई थिंक फिर यहाँ का वीज़ा नहीं चाहिए होता, ऑन अराइवल आपको वीज़ा मिल जाता है। तो ये भी एक बहुत अच्छी ऑप्शन उन लोगों के लिए जो मिडल ईस्ट में रह रहे हैं। बाकी दुआओं में याद रखिएगा। आज के लिए इतने ही, बहुत जल्दी आपसे मुलाकात होगी अगले व्लॉग में। लाइक, सब्सक्राइब और शेयर का बटन दबाना ना भूलेगा। अल्लाह हाफिज़।